एक खूबसूरत सुबह फुरफुरी नगर के खुशगवार शहर में शुरू होती है। बच्चे खुशी खुशी अपनी साइकिलें चलाते हुए रोशन गलियों से गुजरते हैं। पूरा शहर आहिस्ता आहिस्ता जागता है और हर तरफ खुशी और सरगर्मी नजर आती है। मोटू और पतलू अपने प्यारे शहर की मसरूफ सड़कों पर साथ साथ चल रहे होते हैं। उनके इर्द गिर्द बहुत सी साइकिलें तेजी से गुजरती हैं, क्योंकि लोग अपने कामों के लिए जा रहे होते हैं। अचानक एक लड़का रुक जाता है क्योंकि उसकी साइकिल की चेन उतर जाती है। पतलू फौरन झुककर सुकून से चेन को ठीक करने लगता है, जबकि मोटू हैरत से देखता रहता है। चंद लम्हों बाद साइकिल दोबारा ठीक हो जाती है और लड़का खुशी से साइकिल चलाता हुआ आगे बढ़ जाता है। पतलू गौर करता है कि शहर में बहुत सी साइकिलों को छोटी मोटी मरम्मत की जरूरत है। ये देखकर दोनों दोस्त एक ख्याल बनाते हैं। वो शहर के चौक में एक छोटी सी साइकिल मरम्मत की दुकान खोलने का फैसला करते हैं, ताकि सबकी मदद की जा सके। जल्द ही एक बड़े दरख्त के नीचे एक छोटी मेज लगा दी जाती है। पतलू अपने औजार जैसे रिंच, पंप और तेल तरतीब से रख देता है। मोटू एक रंगीन तख्ती बनाता है जिस पर लिखा होता है, साइकिल मरम्मत की दुकान। कुछ ही देर में पहली साइकिल मरम्मत के लिए आ जाती है। पतलू एहतियात से ब्रेक को कस देता है, जबकि मोटू कपड़े से साइकिल साफ करता है। आहिस्ता आहिस्ता मजीद लोग अपनी साइकिलें लेकर आने लगते हैं। किसी के टायर में हवा कम होती है और किसी की चेन ढीली होती है। दोनों दोस्त मिलकर सबकी मदद करने लगते हैं। कुछ ही देर में दुकान बहुत मसरूफ हो जाती है। मोटू बार बार टायरों में हवा भरते भरते थकने लगता है। जल्दी के दौरान मोटू एक टायर में बहुत ज्यादा हवा भर देता है। अचानक टायर जोर से फट जाता है और आसपास के लोग चौंक जाते हैं। पतलू सुकून से टायर को दोबारा ठीक करता है। मोटू को एहसास होता है कि काम आहिस्तगी और एहतियात से करना चाहिए। दोनों दोस्त दोबारा मिलकर सब्र से काम करने लगते हैं। जल्द ही बहुत सी साइकिलें दोबारा चमकने लगती हैं और लोग खुशी खुशी अपनी साइकिलें लेकर रवाना हो जाते हैं। शाम के वक्त फुरफुरी नगर का मेयर वहां से गुजरता है। वो मोटू और पतलू की मेहनत देखकर खुश होता है और दिल ही दिल में उनकी तारीफ करता है। गुरूब आफताब के वक्त दोनों दोस्त अपनी छोटी सी साइकिल मरम्मत की दुकान के पास खड़े होकर फख्र महसूस करते हैं। उनकी मेहनत ने पूरे शहर के लोगों की मदद की होती है। लंबे दिन के बाद मोटू दरख्त के नीचे बैठकर खुशी खुशी लड्डू खाता है, जबकि पतलू मुस्कुरा रहा होता है। इस तरह मोटू और पतलू की छोटी सी साइकिल मरम्मत की दुकान शहर की सबसे मददगार जगह बन जाती है। सबक: मेहनत, सब्र और टीम वर्क से छोटा सा ख्याल भी बड़ी कामयाबी बन सकता है।